हेलो इन्वेस्टर्स, मैं आपका इन्वेस्टर अवेयरनेस कोच रूपेश जेटली। आज हम लोग एसआईपी के बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे। बहुत शॉर्ट में ऐसे समझिए 5 बेनिफिट्स जो आपको एसआईपी शुरू करने के लिए प्रेरित करते हैं, वो आज हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले एक छोटे अमाउंट से आप एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत ही छोटा अमाउंट जिससे आप अपनी एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये आपके दिमाग में ही नहीं होना चाहिए कि बहुत बड़ा अमाउंट ही शुरू करना है, और इसको मंथली आप शुरू कर सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड बेनिफिट है इसका, कि आपको टाइमिंग करने की ज़रूरत नहीं है बाज़ार को, कि आपको उसको टाइम करना है। एसआईपी अपने आप से उसको टाइम करती है। उसका मंथली जो आप डेट लेते हैं उसी से वो टाइम कर लेती है, आपको उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। तीसरा है गोल बेस्ड इन्वेस्टिंग कर सकते हैं। आप अपनी एसआईपी को किसी भी गोल से अटैच करके और उस गोल को अपने एसआईपी से ही प्राप्त कर सकते हैं, जो कि वो कॉर्पस बना के देती है। इसके बाद चौथा है कि आप एक डिसिप्लिन इन्वेस्टिंग कर सकते हैं, कि आपको वो सिखाती है एसआईपी कि डिसिप्लिन कैसे मेंटेन करना है। हर 10 तारीख को आपने एसआईपी की डेट चुनी और वो डिसिप्लिन तरीके से वो आपकी एसआईपी 10 तारीख को कट जाती है, वो आपको इस तरह की हैबिट डाल देती है। पांचवा और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो बेनिफिट है वो है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। एसआईपी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है आपके इन्वेस्टमेंट के लिए जो आपको पावर ऑफ कंपाउंडिंग देता है, जो शायद आपको किसी और इन्वेस्टमेंट में नहीं मिलती। और पावर ऑफ कंपाउंडिंग आपके इस एसआईपी को एक बड़े कॉर्पस में कन्वर्ट करती है। तो एसआईपी शुरू करने वाले लोग इस चीज़ को ध्यान रखें कि एसआईपी आपको आपके पैसे के लिए स्मार्ट इन्वेस्टिंग बनाती है, ना कि हार्ड। आप स्मार्ट तरीके से इन्वेस्ट करें, ना कि हार्ड तरीके से कि आप उसके लिए मेहनत कर रहे हैं। आपका पैसा आप ही के लिए काम करेगा अगर आप उसको एसआईपी के थ्रू लगाते हैं। तो स्मार्ट बनिए और कोशिश करिए कि एसआईपी आज ही से शुरू कर दें। तो आज के लिए इतना ही। इस वीडियो में लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा।